नमस्कार दोस्तों, में लोकेश कारजी से। तो आज हमारे पास ये कार आई थी, तो इसके लोअर आर्म में प्रॉब्लम था, तो हमने ये आर्म बाहर निकाल लिए है। तो इसमें प्रॉब्लम ये है, ये यहां से क्रैक हो गया है। इससे प्रॉब्लम ये होता है कि जब कार गड्ढे में जाती है तो कार से आवाज आती है, तो इसे चेंज ही करना होगा। और ये एक आर्म है, ऐसे कार में दो आर्म होते हैं, और जब भी कार के आर्म को चेंज करते हैं तो दोनों एक साथ ही चेंज करते हैं। तो चलिए इसका फिटमेंट करते हैं। तो ये हमारा फिटमेंट का प्रोसेस चल रहा है। तो अगर आपको भी किसी कार का कोई सस्पेंशन का काम करवाना है तो हमें जरूर कांटेक्ट कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। ऐसे ही कार नॉलेज वाली वीडियो के लिए हमारे चैनल कारजी को सब्सक्राइब करें।